गोलू खरगोश और टुनटुनी चिड़िया गांव के सबसे अच्छे दोस्त थे। हर दिन मिलकर खेलते और हंसी मजाक करते। एक दिन टुनटुनी गिर गई और उसके पंख में चोट आ गई। गोलू भाग कर उसके पास आया। गोलू ने टुनटुनी का ख्याल रखा, दवा दी, कहानी सुनाई और कभी अकेला महसूस नहीं होने दिया। टुनटुनी, मुझसे अब उड़ना नहीं होगा। गोलू, मैं हूं ना, तुम जरूर उड़ाओगी। एक दिन टुनटुनी ने पंख फैलाए और उड़ गई। टुनटुनी को जाना पड़ा। दोनों की आंखों में आंसू थे। टुनटुनी वापस आए। दोनों ने मिलकर दोस्ती का जश्न मनाया, खुशी से नाचते हुए। सच्चा दोस्त वही जो मुश्किल में साथ दे।